हेलो गाइस, फाइनली हमारी नई यूट्यूब वीडियो ऐड हो गई है जिसका नाम रहने वाला है मनी मेकिंग आइडियाज़। तो जल्दी से चलते वीडियो पे। आप लोगों को करना क्या है, यहाँ पे स्टार्ट मिशन का बटन दिख रहा होगा, इस पे आप लोगों को गाइस क्लिक करके वीडियो को वॉच कर लेना। तो मैं एक बार कराता हूँ, देन गाइस आपका कोड बता देता हूँ। सो गाइस आप लोग का जो इस वीडियो का कोड रहेगा वो रहेगा H, देन गाइस नेक्स्ट लेटर जो आप लोग का रहेगा वो रहेगा I, देन गाइस उससे अगला लेटर आप लोग का रहेगा T, और गाइज़ बाकी का कोड तो मैं आप लोग को बता ही रहा हूँ। इसके अलावा गाइज़ ये बता दूँ, हमारे चैनल पे चल रहा है टॉन कॉइन का गिव वे, तो उसमें पार्टिसिपेट करना ना भूले। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके एक प्यारा सा कमेंट कर दें। आप में से गाइज़ जो भी 5 भाई लाइक सब्सक्राइब करके सबसे पहले कमेंट करेंगे, उन भाइयों को गाइज़ मैं फ्री में टॉन प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो चलो गाइज़ मैं आप लोग को पूरा कोड बता देता हूँ, आप लोगों को कैसे सही करना है। यहाँ से DI को हटाना है और यहाँ से M और O को हटाना है। तो आप लोग का जो कोड रहेगा वो रहेगा HITM। तो गाइज डाल के क्लेम कर लेना। टिल देन गाइज मिलते हैं किसी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय गाइज, साइनिंग ऑफ।